घना जंगल था। बादल गरज रहे थे, बारिश जोरों से हो रही थी। बिजली की चमक जंगल को भयानक बना रही थी। उसी जंगल में एक छोटा सा हाथी का बच्चा था, गोली। वो अपनी माँ के साथ था। दोनों हाथी झुंड के साथ नदी पार कर रहे थे। तभी अचानक गोलियों की आवाजें आई। शिकारी आ गए थे। झुंड में अफरा तफरी मच गई। सब इधर उधर भागने लगे। गोली घबरा गया। माँ चिल्लाई, गोली, मेरे पीछे रहो, मत भटकना। लेकिन भीगती मिट्टी में गोली का पैर फिसला और वह एक दलदल में जा गिरा। माँ माँ, वह चिल्लाया, लेकिन उसकी आवाज बारिश में खो गई। सब चले गए। कोई उसे ढूंढने नहीं आया। रात हुई। तूफान थमा नहीं था। गोली अब थक गया था। भूख से पेट जल रहा था। शरीर ठंड से कांप रहा था। उसने आंखें बंद की और माँ को याद किया। उसे वो लोरी याद आई जो माँ रोज रात को सुनाती थी। चांद की चुप्पी में माँ की बात होती है, आंचल की हवा में उसकी सौगात होती है। गोली की आंखों से आंसू बह निकले। 3 दिन बीत गए। अब गोली बहुत कमजोर हो गया था। उठकर चल भी नहीं पा रहा था। उसे लगने लगा अब शायद वो कभी अपनी माँ से नहीं मिल पाएगा। उसी शाम जब आसमान हल्का सा साफ हुआ तो एक परछाई उसके पास आई। वो एक बूढ़ी हथिनी थी, झुकी हुई, धीमी चाल, लेकिन आंखों में बहुत गहराई थी। वो धीरे से बोली, मैं माँ नहीं हूं, लेकिन एक रात के लिए अगर तुम चाहो तो माँ बन सकती हो। गोली ने अपनी सूंड आगे बढ़ाई और उस बूढ़ी हथिनी के गले लग गया। उस रात बूढ़ी हथिनी ने उसे अपनी छाया में सुलाया, अपनी सूंड से थपकी दी और धीरे धीरे एक गीत गाया। हर तूफान के बाद सवेरा होता है, माँ कभी दूर नहीं जाती, वो किसी और रूप में पास होती है। गोली उसकी गोदी में सो गया, चैन से, पहली बार मुस्कुराकर। सुबह हुई। दूर से हाथियों की आवाजें सुनाई दी। गोली ने आंखें खोली और देखा दूर से उसकी असली माँ भागती हुई आ रही थी। गोली, मेरा बच्चा। माँ ने उसे अपनी सूंड में लपेट लिया और रो पड़ी। गोली भी रो पड़ा। माँ बार बार कह रही थी, मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें खो नहीं सकती थी। गोली ने कहा, मैं जानता था आप जरूर आओगी। लेकिन जैसे ही गोली ने पीछे मुड़कर उस बूढ़ी हथिनी को देखना चाहा, वो वहां नहीं थी। केवल मिट्टी में सूंड के कुछ निशान और एक टूटी डाल पर लिखा था, माँ हर बार लौट कर नहीं आती, कभी कभी वो किसी और की माँ बन जाती है। आज भी जब बारिश होती है और जंगल में एक नन्हा जानवर अकेला होता है तो किसी को महसूस होता है जैसे कोई बूढ़ी हथिनी उसे चुपचाप थपकी दे रही हो, क्योंकि माँ कहीं भी हो सकती है।